तो चलिए आज एक खूबसूरत बज़्म अपने अख्तिताम को पहुंच रही है, और आखिरी जो हमारा गीत है कभी कभी हम पेश करेंगे, इससे जुड़ा हुआ एक छोटा सा मैं आपको बताना चाहूँगा कि कभी कभी साहिर की सबसे मशहूर नज़मों में से एक है। साहिर जब 18 साल के थे, कॉलेज में जब वो पढ़ा करते थे, तब उनको मोहिंदर चौधरी, एक बड़ी प्यारी सी एक कॉलेज की उनकी सहपाठी थी, उनसे उनको बड़ी उनसियत थी, बड़ा लगाव था, और वो बड़ी ही दुर्भाग्यजनक रूप से उस ज़माने में तपेदिक या टीबी जब हो जाता था तो कोई बचता नहीं था, तो टीबी के कारण उनका इंतकाल हो गया। और साहिर जब उसकी लाश, चूँकि वो एक पंजाबी लड़की थी, और जब उसकी लाश जलाई जा रही थी, साहिर वहाँ मज़हब के कुछ दायरे आप जानते हैं दुनिया में होते हैं, तो वो वहाँ पहुँच भी ना पाए। तो वो बड़ा इसरार करते रहे अपने दोस्तों से कि कोई तो उनकी एक तस्वीर ला के मुझे दे दे तो मैं उसको अपने दिल से लगा के रखूँगा, लेकिन उनकी ये ख्वाहिश मुकम्मल नहीं हो पाई। तो साहिर ने ज़िंदगी की पहली नज़्म कही थी मरघट की ज़मीन से, उसी के कुछ बंदों को लेते हुए हम आपके सामने उनके जो मशहूर फिल्मी नगमा है कभी कभी, उसका अदबी जो रूप है, जो उनकी तलखियाँ, जो उनका पहला शेरी मजमुआ था 1945 में जो पब्लिश हुआ था, उसको हम पेश करेंगे। आप देखें जो फिल्म में आया है वो उसका बहुत सरल रूप है, जो हम पेश करेंगे वो उसका अदबी रूप है, जिसमें उर्दू अपने पूरे, आप देखेंगे अपने उरूज पे है, खूबसूरती उर्दू की आपको उस नगमे में देखने को मिलेगी। और दो तीन लाइंस इसमें मैंने भी ऐड की हैं जो ज्ञानिता गाएंगे। मरघट की ज़मीन से, जो उनकी बड़ी तवील नज़्म है, उसके चंद मिसरे पढ़ने के बाद मैं ये नज़्म कहूँगा। कौसर में वो धुले हुए बाहें भी जल गईं। कौसर जन्नत में नूर का एक झरना से कहते हैं। कौसर में वो धुले हुई बाहें भी जल गईं, जो देखती मुझे वो निगाहें भी जल गईं। अंबर सिरेश्त गे सुए शबगूं भी जल गए, वो दे दहाए मस्तो पुरफसू जल गए, मासूम कह कहो का तरन्नुम भी मिट गया, झेपी हुई नजर का तबसुम भी मिट गया। ये दोपहर की धूप ये वीरान आसमां, तू ही बता के अब मैं पुकारूं किसे यहाँ। तू मेरी पहली
कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है, कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि जैसे तुझको बनाया गया है मेरे लिए, कि जैसे तुझको बनाया गया है मेरे लिए, ये जिंदगी तेरी जुल्फों की नर्म छाओं में गुजरने पाती तो शादाब हो भी सकते थे, गुजरने पाती तो शादाब हो भी सकते थे, ये तेरगी जो मेरी जीस्त का मुकद्दर है, तेरी नजर की शुआओं में खो भी सकते थे, तेरी नजर की शुआओं में खो भी सकते थे। अजब न था कि मैं बेगानाए अलम रह कर तेरे जमाल की रानाइयों में खो रहता, तेरा गुदाज बदन तेरी नीम बाज़ाखें इन्हीं हसीन फसानों में महव हो रहता, इन्हीं हसीन फसानों में महव हो रहता, पुकारती मुझे जब तलखियां जमाने की, तेरे लबों से हलावत के घूंट पी लेता, हयात चीखती फिरती, हयात चीखती फिरती, बरहना सर और मैं घनेरी जुल्फ के साए में छुपके जी लेता, घनेरी जुल्फ के साए में छुप के जी लेता, मगर ये हो न सका, मगर ये हो न सका, और अब ये आलम है कि तू नहीं तेरा हम तेरी जुस्तजू,
गुजर रही है कुछ इस तरह ये जिंदगी जैसे, इसे किसी के सहारे की आरजू नहीं। जमाने भर के दुखों को लगा चुका हूँ गले, गुजर रहा हूँ कुछ अनजानी रह गुजारों से, मुहीब साए मेरी समत बढ़ते आते हैं, हयात मौत के पुरहौल खारजारों से। न कोई ज़्यादा न मंजिल न रोशनी का सुराग, न कोई ज़्यादा न मंजिल न रोशनी का सुराग, भटक रही है खलाओं में ज़िंदगी मेरी, इन्हीं खलाओं में रह जाऊँगा कभी खोकर। मैं जानता हूँ मेरी हमनफर मगरी हुई, कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता, कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता, कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है, कभी कभी मेरे दिल में ख्याल बहुत बहुत सब।